गाइज़, वेलकम टू माय अनदर वीडियो। और मैं अपने चैनल DYR ब्लॉग्स में आपका स्वागत करता हूं। और जैसा कि आपको पता है कि सर्दी आ गई थी, तो उस वजह से मेरी थोड़ी सी तबीयत ख़राब हो गई थी। और तबीयत ख़राब होने की वजह से वीडियो में जो है गैप आ गया था, और मैं मानता हूँ काफ़ी गैप आ गया था। तो मेरे को जावा चलाए हुए भी लगभग 1 महीना हो गया है। 1 महीने से मैंने इसको टच भी नहीं किया है। और आज मैं इसको 1 महीने बाद पूरा लगभग 1 महीना हो गया है, बल्कि 1 महीने से ऊपर ही हो गया, 1 महीने 5-7 दिन हो गए हैं। तो आज मैं इसको स्टार्ट करके देखूंगा कि 1 महीने बाद के गैप में भी ये एक सेल्फ में स्टार्ट हो पाती है या नहीं हो पाती, या फिर कोई इशू आता है इसमें। तो चलो देखते हैं एक बार स्टार्ट करके इसको। पहले एक बार इसको थोड़ा सा साफ़ करेंगे, क्योंकि मेरे को पता है कि ये काफ़ी ज़्यादा गंदी हो रही होगी। तो एक बार पहले साफ़ करते हैं और फिर आपको स्टार्ट करके दिखाते हैं। बाइक को साफ़ कर लिया है। अब बाइक को 1 महीने बाद साफ़ किया है मैंने पूरा। तो अब स्टार्ट करके देखेंगे कि स्टार्ट होती है, फर्स्ट सेल्फ में होती है या फिर टाइम लगाती है। अच्छा, सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा कि इसके पीछे जो कैरियर लगा हुआ था, बैक कैरियर, वो मैंने इसका हटा दिया है। यहाँ से सीट के 2 नट ओपन होते हैं, 2 नट खोल के सीट पूरी निकल जाती है। और यहाँ से बैक कैरियर पूरा जिस पे कसा हुआ था उस नट को खोल के और उसको निकाल दिया, क्योंकि उससे ना काफ़ी मतलब लंबी सी अच्छा सा फील नहीं आ रहा था मेरे को, काफ़ी बड़ा लग रहा था। तो इस वजह से वो मैंने हटा दिया। अब मेरे को काफ़ी अच्छा फील आ रहा है कि हाँ, लुक आ गया उसमें। अब मैं पीछे कुछ और लगाऊंगा इसके, देखते हैं कि मार्केट में और क्या मिलेगा अच्छा सा। चलिए अब इसको स्टार्ट करके देखते हैं। ये किया इग्निशन ऑन। चलिए स्टार्ट करते हैं अब। फर्स्ट सेल्फ में ही स्टार्ट गाइस। फर्स्ट सेल्फ में स्टार्ट हो गई। आप 1 महीने बाद भी फर्स्ट सेल्फ में स्टार्ट है। 1 महीने बाद भी फर्स्ट सेल्फ स्टार्ट हो गई गाइस, एक सेल्फ में। तो चलाने का मन कर गया मेरा, एक बार हल्की सी राइड लेके आते हैं। तो जैसा कि आपने देखा कि एक सेल्फ में स्टार्ट हो गई, इतने टाइम बाद भी इग्निशन ऑन किया और पुश बटन प्रेस किया और एक सेल्फ में स्टार्ट। तो ये बहुत अच्छी बात है कि 1 महीने बाद मैंने स्टार्ट किया, तब भी जावा मेरी एक सेल्फ में स्टार्ट हो गई। अभी जाएंगे किसी और राइड पे जाएंगे गाइस, बहुत जल्दी मैं एक राइड पे जाऊंगा और वहाँ का फिर आपको व्यू वगैरह राइड कैसी रहेगी वो पूरा दूंगा। जावा के साथ में ही जाऊँगा। अब मेरी तबीयत बिल्कुल ठीक है, तो जल्दी एक राइड करते हैं। सर्दी में थोड़ी सी तबीयत मेरी अप एंड डाउन हो गई थी। तो होप यू गाइज लाइक माई वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो कीप सपोर्टिंग मी, लाइक शेयर और सब्सक्राइब करते रहें। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई चैनल DYR ब्लॉग्स। थैंक यू गाइज।